चाहे जितनी भी भयंकर खांसी हो, खांसते खांसते सीने में और पेट में काफी दर्द होता है, तो सिर्फ 1 मिनट में जड़ से खत्म हो जाएगी। क्या करना है वो बताने से पहले वीडियो को अपने एक मित्र के साथ जरूर शेयर करें, उसका भला हो जाएगा। और जो दूसरों का भला करता है, भगवान उनका भला करते हैं। जरूरी सूचना, अगर गुप्त रोग कमजोरी की समस्या है, वजन की दिक्कत है, तो काम शक्ति चूर्ण खाए। स्क्रीन पर नंबर है, आज ही मंगाए। अदरक के एक छोटे टुकड़े को गैस पर हल्का सा भूनकर छिलका उतार करके उस पर हल्दी पाउडर लगाकर मुंह में रखें। उसके बाद उसे हल्का हल्का चूसे, फिर कुछ ही देर में आपकी खांसी गायब हो जाएगी। धन्यवाद।